2012 सुबह के 11 बजे जयपुर के आसमान में एक ऐसी आवाज सुनाई दी जो किसी ने पहले कभी सुनी ही नहीं थी। शुरू में लोगों को लगा कि शायद इंडियन एयरफोर्स के फाइटर जेट्स ऊपर से गुजर रहे होंगे, लेकिन उन्होंने साफ मना कर दिया कि उस वक्त हमारा कोई भी एयरक्राफ्ट आसमान में नहीं था। वो आवाज इतनी तेज थी कि लोग अपने घरों से निकलकर सड़कों पर आ गए। किसी को लगा जैसे कोई बहुत बड़ा शंख बज रहा हो, किसी को लगा कोई लोहे के बहुत बड़े बड़े दरवाजे खिसका रहा हो। और सबसे हैरान करने वाली बात तो ये थी कि वो आवाज लगभग 3 मिनट तक चलती रही और फिर एकदम से सब कुछ नॉर्मल हो गया। लेकिन ये आवाज सिर्फ जयपुर में ही नहीं बल्कि और देशों के लोगों को भी सुनाई दी थी, जैसे ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, जर्मनी और यूनाइटेड किंगडम और भी देशों में ये आवाज सुनाई दी और ये आवाज करके थी। लेकिन उस वक्त इसे साइंटिस्ट ने स्काईक्वेक या एटमॉस्फेरिक प्रेशर डिस्टर्बेंस कहकर समझाने की कोशिश की, लेकिन एग्जैक्ट जवाब कोई नहीं दे पाया। कुछ रिसर्चर्स ने कहा शायद ये अर्थ कोर मूवमेंट इफेक्ट हो सकता है। उस आवाज का असल सोर्स आज तक कोई भी कंफर्म नहीं कर पाया है। ऐसी और वीडियो के लिए फॉलो सब्सक्राइब जरूर कर लेना।